गाइस एंड वेलकम टू माय न्यू वीडियो। और इस वीडियो में हम बात करने वाले नहीं है सीजन 15 के बारे में, क्योंकि इस तरह सीजन मैंने कभी नहीं देखा। इतना फजूल सीजन है कसम से। एक ना ड्रेस अच्छी है ना कुछ अच्छा है भाई। मुझे सिर्फ ये अच्छा लगा कि गेम की स्किन अच्छी थी, एसकेएस और एक पैराशूट, वो जो एस में मिलता है। तो इंशाल्लाह एस जाने की कोशिश करेंगे, लेकिन अब रॉयल पास बात है कि रॉयल पास में क्या क्या मिलेगा यार। इतना फजूल आपकी कसम से फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ। ये कौन सा चल 5 वोट रहा है। अबे छोड़ बे, स्किप कर बे, मेरे पास की तरफ आते गए यार। मैंने कहा था फुल रिव्यू करेंगे, पूरा टाइट रिव्यू होगा, लेकिन ये देखो ये हालात इन लोगों के यार। ना सही चीजें ला कर आए, ना सूट है, ना एक गेम की एक गेम की तो जबरदस्त की ना खैर, और पैराशूट अच्छा है बस, और सारा फजूल है। रॉयल पास कोई होगा जो ऐसे लेगा फजूल का रॉयल पास, इससे तो फ्री का रॉयल पास अच्छा है इसकी वाले से। लेकिन पहली दफा देख रहा हूँ इस तरह कोई फजूल सीजन आया यार। इसको छोड़ दो, मैंने कहा फुल रिव्यू सी टाइट रिव्यू देंगे, लेकिन भाई ये तो पूरा गलत सीन हो गया गाइस। अच्छा तो गाइस मोन्टेज की तरफ चलते गाइस। इस तरह करो कि वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो गाइस। 300 तक नीचे के गाइस करवा दो 300। और चलो वीडियो की तरफ चलते हैं। मोन्टेज बनाए हुआ है मोन्टेज, तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। Balno por acá hay hogueras. गन और सरसता ब्रो मैंने इससे पूछा बंदा क्या कह रहे घर के अंदर है। मैंने कहा ऐसे मुझे बाहर से आवाज आई है, कह रहे घर के अंदर है। हम जैसे के घर के अंदर उधर ये नो बंदा बाहर था। क्या बोलती कम से हो फुल नाइस स्मोक होगा। रहेगा सही है। कहीं
पर आ जाते हैं हैकर भाई बहुत ज्यादा हो गया यार भाई इसको तो मदद चलाना पड़ेगा गाइस रुको जरा सबर करो यार 2-3 गोलियों में हो रही सारी 1-2 फायर हो जाती तो बंदा मर जाता था हमें पता लग गया था मैं भी इस तरह मरने वाला हूँ देख लो ये देख तक ओ भाई साहब को बोला कि भाई वहाँ से फायर दे यहाँ से मैं कंट्रोल करूंगा वो तुझे देखेगा मैं यहाँ से उसे मार तो तेरे हाँ बहुत माशाल्लाह टाइम माते हो पता लो सही कर दिया ओ नाइस ओ